पहले आप ये रील देखिए, उसके बाद इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे और मेरी मेहनत को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपने अपना नाम क्या बताया? अब बताए कहाँ, पाखी नाम है हमारा। हमारा नाम है बटुकनाथ गौड़। चलिए शुरू करते हैं। अरे यार जवान पिसल गया। क्या बात है सर? बटुकनाथ बटुक गांड। इन लोग की वजह से हम लोग आज सिंगल हैं। बात तो सही है।